friends. Hopefully all you are, we can say that in very good healthy conditions, you know that very well as usual. Friends, in last lecture, if you think about part 12, in part 12 we have discussed chapter number 4, moving charge and magnetism, but it was associated with torque acting on, you know that very well, torque acting on current carrying loop which is placed in a uniform magnetic field. Today we would like to move in forward direction and supreme topic, moving charge and magnetism, part 13. So 13 number part hai, or I can say 14 also, very IMP for MCQs, JEE, NEET point of view. So B group students, be alert about it. So today's topic, you can see that moving coil galvanometer, it is also called MCG. What is the short form of moving coil galvanometer? MCG. MCG, that means moving coil galvanometer. It doesn't represent Melbourne cricket ground, because MCG is also famous because of this word. You know that MCG is also famous for this cricket ground. So here moving coil galvanometer. नाम ही काफी है दोस्तों, मूविंग कॉइल. ऐसा गैल्वेनोमीटर बनाने जा रहे हैं जिसमें कॉइल मूवमेंट ले रही है. सो नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल वी थिंक अबाउट द बेसिक स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्शन एंड देन वी थिंक अबाउट इट्स वर्किंग देन इट्स प्रिंसिपल. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है. इसमें से बोर्ड में एक ही क्वेश्चन आ सकता है, एक्सप्लेन द प्रिंसिपल ऑफ गैल्वेनोमीटर. तो ये क्वेश्चन मोस्ट टाइम भी, सो बी अलर्ट अबाउट इट. सो फ्रेंड्स, विदाउट वेस्टिंग टाइम, फर्स्ट ऑफ ऑल we would like to think about the basic construction and what is the reason that this galvanometer can measure current. First of all, what is the use of galvanometer? So galvanometer, simply we can say that multitask, I can say that instrument. By using this galvanometer, one can measure current, one can measure potential difference across resistor or two points. So very interesting. So first of all, moving coil galvanometer construction, you can see in this diagram, this side, this is, you can see that LAC, line of actual, you know that control. So this side rehna hai, here China jayega, idhar rehna please. So you can see this is the symbol, or I can say the constructive point of moving coil galvanometer. What happened here? First of all, this is one type of soft iron cylinder. मैं पूरा डायग्राम इधर भी रिप्रेजेंट करता जाऊंगा. देखो, दिस इज सॉफ्ट आयन सिलेंडर, एंड ऑन दिस सॉफ्ट आयन सिलेंडर वन कॉपर कॉइल, दिस इज, यू कैन सी दैट कॉपर कॉइल, दिस टाइप ऑफ कॉपर कॉइल इज सिंपली पाइवोटेड, लाइक यू कैन सी दिस वन, दिस इज कॉपर कॉइल. यानी कि कॉपर कॉइल इज मेड अप बाय लॉट्स ऑफ नंबर ऑफ टर्न्स ऑफ कॉपर्स. यू कैन सी the copper wire is, you can see they move like in this way, and this copper coil is simply pivoted between these two points of this soft iron cylinder. yani ki ye cylinder hai, dekho to iske upar aise copper coil ko pivot kiya jata hai, that means it can easily rotate without any friction. So this is, you can see that copper coil here, already I represented this copper coil is pivoted across this soft iron cylinder. This is soft iron cylinder I have written here, you can see this black color portion, and over this soft iron cylinder a copper coil or very thin wire copper coil is pivoted between these two pivots, or by using these two pivots. Okay friends, then you can see these are the two spiral springs. With these pivots there are two spiral springs are associated. What is the use of spiral spring, we discuss. But spiral spring in this entire construction plays very important role. So these are the two spiral springs, and here you can see that an aluminium pointer is available. This is, you can see that your aluminium pointer. What is the use of pointer? You know that it just points or simply provides the information about the current. This is called a scalar. Here 0 ampere, 5 milliampere, 10 milliampere, 15 milliampere, 20, 25. This one is the scalar. This pointer simply rotating, you can see like in this way, indicating the actual value of current. We can measure current. Okay. Now, what is the principle? This is the construction basic. Abhi basic bataya.
Very easy. Principle already we have discussed in last part number 12. If you pass current through any coil, then it becomes current carrying coil. Any current carrying coil is placed in a uniform magnetic field, then on a part. Then you know that very well, this current carrying coil experiences some torque. And you have already idea about the formula of this torque. What is the, we can say that magnetic field related torque or torque is acting on a current carrying coil. This is, you know that very well, NIAB sin theta. This is the, we can say that your formula of torque. You have idea about it. So, itana torque lage. So, this is your principle of this MCG. Very easy. So, what is the basic principle of moving coil galvanometer? Very easy. A current carrying coil is placed in uniform magnetic field. Then it experiences torque. And because of this torque, this current carrying coil simply moving, or I can say that is rotated, and provides, you can see that, information about current. Supreme. तो बस ये टॉर्क है, वही धूम मचाने वाला है. कोई बोले सर आपने जो ड्रॉ किया उसमें ना तो करंट दिख रहा है, एक सिर्फ आपने जो बोला उसमें से एक चीज सही दिख रही वो है कोयल. तो कोयल में से ये दोनों पॉइंट्स दिख रहे हैं आपको, दिस टू पॉइंट्स, यू कैन सी दैट अक्रॉस दिस टू पॉइंट्स वी कैन कनेक्ट बैटरी, और वी कैन से दैट अक्रॉस दिस टू पॉइंट्स सपोज वी कैन कनेक्ट रेजिस्टर, और दिस टू पॉइंट्स कनेक्टेड अक्रॉस दोस टू पॉइंट्स थ्रू व्हिच करंट इज पासिंग. In short, current is passing through this, you can see that these two terminals. So now this is current carrying coil. Obviously now current is passing through this coil. So this coil simply now becomes a current carrying coil. Now this current carrying coil is simply, this current carrying coil now you can see that placed inside the magnetic field. Koi bole idhar magnetic field to dikh nahi raha hai. No problem at all. You can see now. Magnetic field. These are the two giant magnets, horse screw type magnets. You can see that this type of two giant magnets I have represented, North Pole, South Pole. Because of these two magnets, you know that very well, magnetic field is produced. And what is the direction of magnetic field? You can see these are the magnetic field lines. So magnetic field is always produced from north to south. That means this is the direction of magnetic field. Now you can see already this principle is obviously available or appear here. A current carrying coil placed in uniform magnetic field. So obviously it experiences some torque. Because of torque, this coil is rotating. This coil is rotating like in this way. So because of rotation of coil or rotating process of coil, this pointer is also deflected on this scale. And we can easily measure the value of current. अगर दोस्तों इतना आसान काम नहीं है, इसमें एक लोचे होने वाले हैं. Whenever you pass the current through this coil, coil becomes current carrying coil, and it is already inside the magnetic field. So obviously this coil you can see that experience some torque. But because of this torque, what happen? This type of shaking position, or I can say that the shaking condition of pointer is obtained. Pointer continuously shaking like in this way. So because of this shaking condition, or you know that very well, because of this shaking pointer, nobody can measure the true value current. That way, say, कौन से पता चलेगा ये 0, 5, 10, 10 है कि 11 है या 12 है पता ना चले. तो ऐसी situation में इसको steady reading करना है. That means we would like to obtain steady reading. So to obtain steady reading, obviously this pointer should be required in a stationary form or in steady form. तो ये जो torque है, ये कोयल में जो टोर लगता है उसके ओपोजिशन में एक और टोर प्रोड्यूस करते हैं अपन लोग. ये हम लोग करेंगे बाय यूजिंग दिस स्पाइरल स्प्रिंग. यू कैन सी दिस आर द टू स्पाइरल स्प्रिंग्स आर एसोसिएटेड विद दिस पाइवट्स, जैसे इधर था. सो व्हेनेवर कोयल, सॉरी करंट पासिंग थ्रू द कोयल, ये कोयल है उसमें से जैसे ही करंट पास होगा, कोयल यू नो दैट वेरी वेल ऑलरेडी इनसाइड द मैग्नेटिक फील्ड, करंट कैरिंग कोयल इनसाइड द मैग्नेटिक फील्ड अपन. Obviously, torque is acting on it. Because of torque, now it starts to perform rotational motion. Whenever coil is rotating, then there are, you can see, the two spiral springs. Spiral springs.
So these spiral springs are also, you can see that rotating, and you know that very well, because of this rotation of spiral spring, inside this spiral spring a special type of torque is produced. It is called torsional torque. थोड़ा बेसिक में जाते हैं. सपोज मैं वायर लेता हूँ, इसको मैं यू ऐसे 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 घुमाता रहता हूँ, जिसे अपन लोग अपनी बेसिक लैंग्वेज गुजराती में कहते हैं वर्ड चढ़ाओ, और अपन लोग कहते हैं हिंदी में ट्विस्ट करते जाते हैं ऐसे कंटिन्यूअसली. फिर आप इसको छोड़ दो तो यूं खुलने लगता है. ये खुलने का रीजन है ऑपोजिट, यू नो दैट. तो ये जो टोर्सनल पॉइंट है, तो जैसे जैसे ये स्प्रिंग है, सॉरी कॉइल रोटेट होगी बिकॉज ऑफ दिस करंट कैरिंग कॉइल, नेगेटिव फील्ड के कारण टॉर्क लगेगा, टॉर्क के कारण ये कॉइल रोटेट होगी, कॉइल रोटेट होगी तो ये स्प्रिंग है वो ट्विस्ट होगी, उसके अंदर स्पाइरल स्प्रिंग के अंदर एक टॉर्क जनरेट होगा, जो इस टॉर्क के, ये टॉर्क ऐसे लगा इसके ऑपोजिट डायरेक्शन में होगा. सो व्हाट एवर द टॉर्क इज प्रोड्यूस, इट इज कॉल्ड रिस्टोरिंग टॉर्क, यू नो दैट वेरी वेल. ये थोड़े फंडे बनाते, चलो स्प्रिंग, यू नो दैट स्प्रिंग. If you think about the linear motion of the spring, that means you like to change the length of the spring, obviously you have to apply force. Whenever external force is applied on any spring, which possess property like elasticity, don't forget. So whenever you apply external force on the spring and you would like to change the length of the spring, then you know that a special type of force is produced inside it. It is restoring torque. And what's the direction? It is restoring force. And what's the direction of this restoring force? It is always in opposite direction of applied external force. If you apply force in this direction, so length, spring always try to regain its length in opposite direction. वो अपने length को वापस खींचने की कोशिश करते हैं. आपने एहसास किया है chapter number 6, work power energy, standard 11 था. So restoring force, याद करो, restoring force. So restoring force is directly proportional to, you know that very well, deflection, or I can say that distance. याद करो, F is directly proportional to change in length. तो ये linear motion है. So linear motion, that means force, distance. Here we are discussing the same process but angular. So particularly for angular, instead of restoring force, here restoring torque. And this restoring torque is directly proportional to here distance, here displacement, but angular displacement. So we have to write here restoring torque produced in spring. Restoring torque produced in a spring. Producing spring is directly proportional to angular displacement. So if you remove this portion, then restoring torque tau, this is, you can see the TM. What do you mean by TM? TM, that means the torque due to magnetic field. And this is, you can see the torsional constant related torque. This is called simply TR. It is called restoring torque. It is directly proportional to angular displacement. अब देखो angular displacement किस तरह. पहले आपकी ये coil ऐसे है. इसमें से current flow हुआ तो इतना displacement हुआ. तो उसके कारण ये जो angular displacement, ये pointer यहाँ से यहाँ पे आ गया. तो ये जो पॉइंटर यहाँ से यहाँ आया, तो ये जो डिस्प्लेसमेंट है उसको कहते हैं एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, एंगल चेंज हुआ. सो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट इज डिनोटेड बाय फाई. सो रिस्टोरिंग टॉर्क इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू फाई. इफ यू रिमूव दिस प्रोपोर्शनलिटी साइन, देन देयर इज कांस्टेंट के, एंड यू हैव आइडिया अबाउट दिस के. याद करो, एफ इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एक्स. अपन माइनस लिखते थे. Restoring force is always in opposite direction of external force and directly proportional to the change in length. So if you remove this proportionality sign, then there is constant K. This is called force constant or spring constant of the spring. Similarly, this K, it is called torsional constant of a spring. Very, very important word. What is the meaning of this torsional constant? So, इसमें से के को सब्जेक्ट फॉर्म मिला हो तो क्या होगा, टॉर्क अपॉन फाई. सो इट इज कॉल्ड टॉर्क इज प्रोड्यूस्ड इन स्प्रिंग. व्हाट डू यू मीन बाय टॉर्सनल कांस्टेंट? टॉर्क इज प्रोड्यूस इन स्प्रिंग पर यूनिट एंगुलर डिफ्लेक्शन और पर यूनिट ट्विस्ट. इट इज कॉल्ड सिंपली द
जो टॉर्सनल कांस्टेंट है, वेरी वेरी आईएमपी, इसका यूनिट याद रखना, व्हाट इज द यूनिट ऑफ टॉर्सनल कांस्टेंट, यू कैन सी टॉर्क अपॉन फाई, टॉर्क का होता है न्यूटन मीटर, फाई का लेंगे रेडियन, वेरी आईएमपी फॉर वन मार्क एमसीक्यू, न्यूटन मीटर पर रेडियन इज द यूनिट ऑफ टॉर्सनल कांस्टेंट ऑफ स्प्रिंग. सो फ्रेंड्स, जस्ट इन फ्रंट ऑफ यू देयर आर टू फॉर्मूले फॉर टॉर्क, and whenever these two torques become equal in magnitude, already they both are in opposite direction, this is TM and this is your TR, whenever these two torques become equal in magnitude, then what happen, they cancel the effect of each other and this pointer becomes steady without shaking, now it becomes steady and we can easily measure the true value of current, perfect value of current. Agar ye spiral spring na ho, in absence of spiral spring, you know that very well, only one torque is available and it is torque due to magnetic field. And because of this torque, you know that very well, here continuously this type of, you know that shaking position of this pointer is obtained. And because of the shaking position of pointer, nobody can measure the true value or perfect value. So steady reading ka kaam hai spiral spring karti hai. स्पाइरल स्प्रिंग अपने में टॉर्सनल, जिसे कह सकते हैं कि रिस्टोरिंग टॉर्क प्रोड्यूस करके, सॉरी स्पाइरल स्प्रिंग के अंदर रिस्टोरिंग टॉर्क प्रोड्यूस होगा, ये रिस्टोरिंग टॉर्क ए टॉर्क ड्यू टू मैग्नेटिक फील्ड है उसको नलीफाई करके स्टेडी रीडिंग अपने को देता है, मोस्ट आईएमपी. ओके, देखो जैसे ही करंट पास होगा, पूरी थीम समझो, जैसे ही करंट पास होगा ए कॉइल बनेगी करंट कैरिंग कॉइल, करंट कैरिंग कॉइल ऑलरेडी इनसाइड द मैग्नेटिक फील्ड, करंट कैरिंग कॉइल इनसाइड द मैग्नेटिक फील्ड, टॉर्क इज एक्टिंग, टॉर्क के कारण ये जो कॉइल है, देखो ये मैं पूरा एक पोर्शन बता रहा हूं, कॉइल फिर ऐसे ऐसे होगी, ये ऐसे घूमेगी, यू कैन सी लाइक इन दिस वे, ऐसे घूमेगी, इसके कारण ये पॉइंटर घूमेगा, उसके कारण स्पाइरल स्प्रिंग है उसमें ट्विस्ट होगा, जिस टाइम पे ये जो ट्विस्ट हो रहा है स्पाइरल स्प्रिंग के अंदर, ट्विस्ट के कारण इसके अंदर रिस्टोरिंग टॉर्क प्रोड्यूस हो रहा है, जब इस स्पाइरल स्प्रिंग का टॉर्क और ये जो मैग्नेटिक फील्ड का टॉर्क सेम हो जाएगा, सपोज ये पोजीशन के लिए सेम हो गया, तो अपना पॉइंटर यहाँ पे आके रुक जाएगा, इट बिकम्स स्टेडी एंड फॉर दिस स्टेडी पोजीशन वी कैन इजीली मेजर रीडिंग 0, 5, 10, 20, 25, 26 मिली एम्पियर करंट मिला, पता चल गया. तो ये जोरदार, तो स्पाइरल स्प्रिंग का रोल क्या है, अरे इस पूरे कंस्ट्रक्शन में हरेक का कुछ ना कुछ रोल है, मगर दो लोग बहुत ही खास है, उसमें से पहला पॉइंट मैंने बताया स्पाइरल स्प्रिंग. एक क्वेश्चन ऑलरेडी बोर्ड में पूछ चुके, व्हाट इज द यूज ऑफ स्पाइरल स्प्रिंग. सो स्पाइरल स्प्रिंग इज यूज्ड टू प्रोड्यूस रिस्टोरिंग यू कैन सी द टॉर्क एंड टू प्रोवाइड स्टेडी रीडिंग. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ स्पाइरल स्प्रिंग. ओके फ्रेंड्स, ये अपन लोगों ने देखा. अब आप इधर खड़े हो, इधर ऊपर से ऐसे ऊपर से देखना है, तो देखो ये मैं पूरी कहानी ऐसे बता रहा हूँ, ये अपना सिलेंडर है, इसके ऊपर ऐसी कोयल है, कोयल यानी एक ही पोर्शन है, देखो ऐसा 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 पूरा रेक्टेंगुलर कोयल है. अब आपको यहां से देखना है, तो आपको दिखेगा क्या, ये कोयल का ये पोर्शन दिखेगा, ओनली रेक्टेंगुलर पोर्शन इतना, प्लस थोड़ा सिलेंडर, ये मैंने छोटा ड्रॉ किया, इधर बड़ा सिलेंडर हो तो सिलेंडर देखे, तो मैंने इधर टॉप व्यू बताया, यू कैन सी दिस इज द टॉप व्यू. सो नाउ यू हैव टू थिंक अबाउट दिस पॉइंट, ऊपर से देखो तो ये आपका स्केल, ये रहा स्केल, दिस इज यू कैन सी दिस टू ब्लैक कलर पोर्शन रिप्रेजेंटिंग नॉर्थ एंड साउथ पोल. तो ये नॉर्थ एंड साउथ पोल, देखो ये नॉर्थ एंड साउथ पोल. ऑब्वियसली इफ यू ऑब्जर्व फ्रॉम टॉप, देन दिस इज योर सॉफ्ट आयरन सिलेंडर, दिस इज सॉफ्ट आयरन सिलेंडर, ये सॉफ्ट आयरन सिलेंडर, एंड दिस इज यू कैन सी दैट कॉइल, जो पूरी रेक्टेंगुलर कॉइल है उसका ऊपर से देखोगे तो यही स्ट्रिप दिखेगी, जस्ट चेक इट, दिस स्ट्रिप. सो दिस स्ट्रिप इज ऑलरेडी आई रिप्रेजेंटेड, मैं इधर खास बता रहा हूं, ए बी CD, so AB, CD, ऊपर से देखो तो देखो इतना पोर्शन आपको दिखेगा, ये पोर्शन दिखेगा नहीं, बिकॉज वी आर टेकिंग व्यू फ्रॉम टॉप साइड, सो दिस इज कॉल्ड टॉप व्यू. और ये अपना पॉइंटर स्पाइरल स्प्रिंग ना दिखे क्योंकि ऊपर से दिख रहे हैं, फिर भी उसको मैं ऐसा ऐसा बता देता हूँ. ओके फ्रेंड्स, अब इसमें मैग्नेटिक फील्ड कहाँ पे होगा, सो यू कैन सी मैग्नेटिक फील्ड ऑलवेज फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ, सो दिस इज द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड बी. मैग्नेटिक फील्ड इज प्रोड्यूस ड्यू टू दिस टू मैग्नेट्स नॉर्थ टू साउथ, दिस इज द मैग्नेटिक फील्ड. तो ये पूरी कहानी मैंने 3D में से 2D में बताई,
2D very important, you know that very well, why we discuss, don't worry. But 2D also provides some basic idea of the structure. तो कोई बोले सर स्पाइरल स्प्रिंग का तो आपने बता दिया, स्पाइरल स्प्रिंग इज वेरी यूजफुल टू प्रोड्यूस रिस्टोरिंग टॉर्क एंड दिस रिस्टोरिंग टॉर्क कैन प्रोवाइड स्टेडी रीडिंग ऑफ पॉइंटर. ओके फ्रेंड्स, नाउ वी हैव टू थिंक अबाउट दिस सॉफ्ट आयरन सिलेंडर. व्हाट इज द यूज ऑफ दिस सॉफ्ट आयरन सिलेंडर? सॉफ्ट आयरन सिलेंडर वेरी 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 हैंडी. ओके, क्या इसका रोल है? इसके पहले इधर देखते हैं, मैं पूरा जो स्ट्रक्चर है रिप्रेजेंट किया, ये थ्योरेटिकल पोर्शन, इधर साथ में पैरेलली प्रिंसिपल चल रहा है. सो फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हेनेवर करंट इज पासिंग थ्रू रेक्टेंगुलर कॉपर कॉइल, देन व्हाट हैपन, इट इज ऑलरेडी इनसाइड द मैग्नेटिक फील्ड, बिकॉज ऑफ मैग्नेटिक फील्ड इट एक्सपीरियंस सम टॉर्क. सो दिस इज कॉल्ड टॉर्क. टॉर्क इज एक्टिंग ऑन करंट कैरिंग कॉइल विच इज प्लेस्ड इन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड. What's the formula of this torque due to magnetic field? It is NIAB sin theta. इसको आप भले भांति जानते हो. But whenever this torque is acting on coil, you can see that get rotated. Because of the rotation of the coil, inside this spiral spring, a special type of torque is produced because of twisting of spring. It is called a restoring torque produced in spring. And you know that restoring torque is directly proportional to angular displacement. Here linear displacement, here angular displacement. So restoring torque tau r is directly proportional to phi, angular displacement here I have represented phi. And if you remove this proportionality sign, then there is constant k. What do you mean by k? EIMP portion, it is called torsional constant of spring. K is called torsional constant of spring. Very very IMP. What do you mean by torsional constant of spring? It is simply the restoring torque produced per unit angular displacement. The restoring torque produced inside the spring per unit angular displacement, it is called the torsional constant of spring. What is the unit of it? Newton meter per radian. Don't forget, very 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 IMP. अब अपन लोग ये दोनों को compare करना चाहते हैं, मगर उसमें problem है, मगर वो problem बाद में देखते, पहले compare करके आगे बढ़ते हैं. मैं थोड़ा extra structure हटा देता हूँ ताकि आपको थोड़ा पता चले. अब जरा ध्यान रखना, मोस्ट आईएमपी पॉइंट. सो दिस आर द टू टॉर्क्स, वन टॉर्क इज एक्टिंग इन दिस डायरेक्शन. ये देखो, ये रहा, इफ यू रिप्रेजेंट दिस, दिस इज योर टॉर्क ड्यू टू मैग्नेटिक फील्ड एंड दिस इज, यू कैन सी दैट रिस्टोरिंग टॉर्क. सो फॉर स्टेडी रीडिंग व्हाट्स द कंडीशन? टॉर्क ड्यू टू मैग्नेटिक फील्ड should be equal to torque inside the spring, that means restoring torque inside the spring. So here NIAB sin theta is equal to K phi. अब इसमें सबसे बड़ा लोचा एक जगह पे है जोरदार, और वो है theta. What do you mean by theta? Now be alert. If you are observing this theory very carefully up to here, then friends, I can say one of the very very important topic is already now started. एक बात बता देता हूँ खास, काफी स्टूडेंट बोलते हैं मुझे, एक दो लोगों का फोन पे भी ऐसा पता चला कि आप जब पढ़ाते हो तब आपको इतना पसीना क्यों होता है, जबरदस्त पसीने से आप लथपथ हो जाते हो, और आपका हमने देखे टी शर्ट बिशर्ट सब पीछे से वो सब बहुत पसीना पसीना होता है. यानी आप इतना पढ़ाते हो, इतना टेंशन में आ जाते हो, डरे हुए होते हो कि क्या है. तो फ्रेंड्स, एक ही बात है कि शुरुआत में देखो, ये थोड़ी पॉइंट ये है कि जब अपना ये कोरोना प्रॉब्लम शुरू हुआ तब हमने वीडियो लेक्चर शुरू किए, और वीडियो लेक्चर शुरू करने का टू बी फ्रेंक मेरे पास कोई एक्सपीरियंस नहीं था, तो मैंने सिंपल एक इंस्ट्रूमेंट से शुरू किया, और मैं बोल बोल के, जिसे कह सकते हैं, चिल्ला चिल्ला के पढ़ाने की कोशिश करता था ताकि वॉल्यूम, अगर समहाउ वॉल्यूम का क्वेश्चन शुरुआत में था, और वो भी मैंने देखा कि वो डिपेंड्स अपॉन द टाइप ऑफ मोबाइल था. आज मेरे मोबाइल में मेरा, मैं जब वीडियो देखता हूँ तो मुझे चालू प्लान में भी बेस्ट लगता है और बेस्ट वॉइस मिलता है, मगर कुछ मोबाइल्स ऐसे होते हैं उसमें ये आउटपुट नहीं आता है. इसके कारण मैंने, जिसे कह सकते हैं कि जो मेरा जो भी एरिया जहाँ पे मैं वीडियो लेक्चर शूट करता हूँ वो रिकॉर्ड करता हूँ, तब मैं पंखा बंद रखता हूँ, फैन ऑफ रखता हूँ, ताकि मैक्सिमम आवाज आपको मिल सके. ओके, ना अभी मैंने, जिसे कह सकते हैं, माइक सिस्टम रखी, फिर भी कोई बोले अब तो माइक आ गया, मगर फिर भी जिसे कह सकते हैं कि फैन रोटेट होने से ये जो
रिकॉर्डिंग प्रोसेस है उसमें कंटिन्यूअसली फ्लिकरिंग, खास करके स्क्रीन के ऊपर फ्लिकरिंग आता है जो आपका कंसंट्रेशन हटा भी सकता है, तो नो प्रॉब्लम। इसलिए अपन लोग है वो ये पॉइंट नहीं देखते, क्योंकि मैंने पहले दिन से बोला था कि ये जो लेक्चर है उसमें एक चीज देखनी ज्यादा से ज्यादा। और मैं तो कहता हूँ ये नहीं, कोई भी सर का पढ़ाने का अंदाज है उसमें कितना रिजोल्यूशन आ रहा है, हाँ दिखना चाहिए, ये इम्पोर्टेंट है, सुनना चाहिए। और मैंने बताया आप ईयरफोन लगा के मेरे वीडियो लेक्चर देखोगे तो आपको अच्छा तरह सुनाई भी देगा और उसके फायदा भी है, बाकी का बाहर का आपका कोई यानी कोई डिस्टर्बेंस नहीं आएगा, ये भी हमने डिस्कस किया हुआ है। ओके, तो ये काफी पॉइंट्स हैं जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, मगर सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है समझना, कंसेप्चुअल क्लियरेंस। मैं जो पढ़ा रहा हूँ आपको समझ में आना चाहिए, पहली प्रायोरिटी ये है, बेस्ट रिजोल्यूशन हो, बेस्ट साउंड सिस्टम हो, मगर हराम कुछ पता चलता हो तो वो वीडियो लेक्चर्स का कोई काम नहीं। नो डाउट आई हैव ट्राइड माय वी कैन से बेस्ट टू इम्प्रोवाइज दिस साउंड क्वालिटी, मगर अभी भी मैं ट्राई कर ही रहा हूँ तो भी आपको दिक्कत आ रही हो तो तहे दिल से सॉरी, बट आई एम वी कैन से ट्राइंग टू इम्प्रोवाइज इट। ओके फ्रेंड्स, नाउ we are discussing about two types of torque, number one torque due to magnetic field and number two torque produced inside the spring because of its elasticity nature, restoring torque. ab apan log ka sabse sensitive region shuru ho raha hai, so agar apne theory yahan tak padhi ab ek aj point hai uske karan ye theory dhoom machane wali aur ab shuru hone ja raha hai, theta. I would like to remove this sine function. मुझे ये पूरे इक्वेशन में साइन नहीं चाहिए, सो ऑब्वियसली साइन थीटा डिसअपीयर इफ थीटा इज इक्वल टू 90, ऑब्वियसली इफ यू सेट अप हियर थीटा 90 डिग्री देन ओपन साइन 91, ऑब्वियसली साइन 91 सो ओनली एन आई एबी अवेलेबल, तो मुझे ये साइन टर्म को हटाना हो तो थीटा की वैल्यू 90 चाहिए। ओके शुरू करते, सबसे पहले ये आपका जिसे कह सकते कॉइल है, इसका मैंने कोई बोले कैसे कोइल होगा, मैं कुछ लोगों को समझाने के लिए बता रहा हूं, देखो ये अपना रेक्टेंगुलर कोइल है ऐसे 1 2 3 4, जस्ट चेक इट 1 2 3 4, मेरा 1 2 3 4 ये रेक्टेंगुलर कोइल, ये अपना सॉफ्ट एंड सिलेंडर, उसके ऊपर ये रेक्टेंगुलर कोइल ऐसे चारों बाजू पाइवट की होती है, यानी इधर से पाइवट की होती है ऐसे। ओके फ्रेंड्स, आप ऊपर से देखो तो आपको यही पॉइंट दिखेगा जो मैंने इधर रिप्रेजेंट किया है, इधर दोनों मैग्नेट्स हैं नॉर्थ और साउथ, नॉर्थ एंड साउथ, दिस इज मैग्नेटिक फील्ड। ओके, नाउ इफ यू पास करंट थ्रू दिस कॉइल देन दिस कॉइल इज रोटेटिंग लाइक इन दिस वे, यू कैन सी लाइक इन दिस वे, एंड बिकॉज़ ऑफ द रोटेशन ऑफ कॉइल यू नो दैट वेरी वेल थीटा ऑलरेडी चेंजेस एंड थीटा कंटीन्यूअसली चेंजिंग, व्हाई, बिकॉज़ थीटा इज द एंगल बिटवीन एरिया वेक्टर ए एंड मैग्नेटिक फील्ड, व्हाट्स द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, दिस इज द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, so where is the area vector, this is the direction of current, so if you set up this type of point I have already mentioned or explained, ये thumb of जो sorry curl of finger है वो represent करता है current, current ऐसे flow हो रहा है तो area vector direction में होगा, so this is your area vector, so check it, this is your area vector and you know that area vector always perpendicular to given surface, तो ये area vector ऐसे होगा और ये आपका magnetic field, just check it and they both are कोई बोले तो थीटा तो हो गया 90, यस सो थीटा 90, अगर खुश होने की जरूरत नहीं है, ये देखो मैं बता रहा हूं इधर इधर इधर, दिस इज योर कॉइल, व्हाट इज द एरिया ऑफ दिस कॉइल ए, नाउ वी वुड लाइक टू रिप्रेजेंट दिस एरिया इन द फॉर्म ऑफ एरिया वेक्टर, सो दिस इज द यू कैन सी दैट एरिया वेक्टर ए, सो एरिया वेक्टर ए मैग्नेटिक फील्ड बोथ आर परपेंडिकुलर टू ईच अदर, सो थीटा हियर 90 डिग्री। कोई बोले का प्रॉब्लम है थीटा का, अब प्रॉब्लम होगा ये इनिशियल पोजीशन है ना, इफ करंट इज पास सॉरी पासिंग थ्रू दिस कॉइल देन व्हाट हैपेंस, इफ यू पास करंट थ्रू दिस कॉइल, दिस इज योर कॉइल, ऑन पासिंग करंट दिस कॉइल बिकम्स अ करंट कैरिंग कॉइल, इट इज ऑलरेडी इनसाइड द मैग्नेटिक फील्ड, व्हाट हैपेंस, इट एक्सपीरियंस टॉर्क के कारण ऐसे डिफ्लेक्ट हुई, देखो ऐसे रोटेट हुई, अब ये पोजीशन आई तो ये पोजीशन के लिए मैग्नेटिक फील्ड तो यही डायरेक्शन में, अब एरिया वेक्टर कौन सी डायरेक्शन में हो जाएगा, ये you can see that, मैं इधर बता रहा हूँ, this is your coil, initially it is situated like in this way, but because of current passing through it, it experience torque, torque के कारण ऐसे deflect होगी, तो ये new position में represent कर रहा हूँ, this is your, you can sorry, this is new position of coil, ये coil की नई position आगे देखो, पहले ऐसे था,
ये अच्छी तरह से बना, यूं हो गया। तो पहले ऐसा था तब एरिया वेक्टर ये था, अब ऐसा हो गया तो एरिया वेक्टर कौन सी डायरेक्शन में? एरिया वेक्टर नाउ यू कैन सी दैट दिस इज एरिया वेक्टर परपेंडिकुलर। नाउ टेल मी व्हाट्स द एंगल, थीटा 90? नो, दिस इज द एरिया वेक्टर, दिस इज मैग्नेटिक फील्ड, सो थीटा इज नॉट इक्वल टू 90। हमें तो 90 चाहिए फॉर एनी पोजिशन ऑफ पॉइंट, थीटा शुड बी रिक्वायर्ड इन द फॉर्म ऑफ 90। तो ये पूरा जो मूविंग कोयल गैल्वेनोमीटर है उसका ये काम एक का जो बंदा करता है, और वो है सॉफ्ट आयरन सिलेंडर। बिकॉज ऑफ दिस सॉफ्ट आयरन सिलेंडर व्हाट हैपन, व्हाट एवर द टाइप ऑफ मैग्नेटिक फील्ड इज प्रोड्यूस, इट इज कॉल्ड यूनिफॉर्म, वेरी आईएमपी, ये एक मार्क में पूछा हुआ, यूनिफॉर्म रेडियल मैग्नेटिक फील्ड। कोई बोले सर हमने यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड का नाम सुना है, ये रेडियल, what do you mean by radial magnetic field? So just check it. Here I would like to represent radial magnetic field lines. तो देखो मैं अभी radial magnetic field lines इधर बता रहा हूँ। ये अपना magnetic field B here इधर। This is called you can see radial magnetic field lines. ये आपके दो you can see north and south. These are the two मैग्नेट्स एंड दिस इज रेडियल मैग्नेटिक फील्ड। अब पहले कोइल था ऐसे, देखो दिस इज द फर्स्ट पोजिशन ऑफ कोइल, व्हाट्स द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, दिस इज द मैग्नेटिक फील्ड, व्हाट्स द डायरेक्शन ऑफ एरिया वेक्टर, दिस इज द एरिया वेक्टर। ये रहा वापस मैं बता रहा हूँ, देखो ये रहा, सो थीटा 90। नाउ करंट इज पासिंग थ्रू दिस कोइल एंड कोइल इज डिफ्लेक्टेड लाइक इन दिस वे, ऐसे हो गए, ऐसे हो गए, चलो ऐसे हो गए। सो नाउ दिस इज द न्यू पोजिशन ऑफ कोइल, यू कैन सी this is the new position of coil. So what's the direction of area vector? Area vector always perpendicular. So this is the new position. So new area vector. पहले coil ऐसा था, अब ऐसे हो गया, तो ये area vector हो गया। So now tell me what is the direction between, sorry, what is the angle between area vector and magnetic field? कोई बोले ये रहा area vector, ये रहा magnetic field. No, ये magnetic field का radial magnetic field देखो इधर जा रहा है। So this is area vector A, this is magnetic field B, again 90 degree. So, ये कमाल है सॉफ्ट आयरन सिलेंडर का, मोस्ट टाइम भी ये पूछा हुआ है बोर्ड में, व्हाट इज द यूज ऑफ सॉफ्ट आयरन सिलेंडर इन एमसीजी। सॉफ्ट आयरन सिलेंडर प्रोड्यूस यू नो दैट यूनिफॉर्म रेडियल मैग्नेटिक फील्ड, एंड दैट्स व्हाई वी कैन ऑब्टेन द वैल्यू ऑफ एंगल, और वी कैन ऑब्टेन 90 डिग्री एंगल ऑलवेज फ्रॉम सॉरी फॉर एरिया वेक्टर एंड मैग्नेटिक फील्ड, और वी कैन ऑब्टेन 90 डिग्री एंगल बिटवीन एरिया वेक्टर ऑफ कोइल एंड मैग्नेटिक फील्ड। अगर कोइल जिसे कह सकते हैं कि ऐसे डिफ्लेक्ट होती, तो अपन लोग ये लाइन लेते, मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन में, एरिया वेक्टर डायरेक्शन। सो पॉप वंस अगेन हियर यूनिफॉर्म रेडियल मैग्नेटिक फील्ड इज प्रोड्यूस्ड ड्यू टू सॉफ्ट आयरन सिलेंडर, एंड बिकॉज ऑफ यूनिफॉर्म रेडियल मैग्नेटिक फील्ड व्हाट हैपन फॉर एनी पोजिशन ऑफ कोइल, फॉर एनी पोजिशन ऑफ कोइल we can obtain 90 degree angle between area vector of coil and magnetic field. Superb. तो अपने पास theta की value 90 होगी, ये हमें पता चल गया because of this position of, sorry, because of uniform radial magnetic field. So theta 90 degree, so I can write A9AB is equal to K phi. Now you target to find phi, so phi is equal to, I can write NAB upon K into I, just check it. What I have done, find the form of subject. So check this circular point. Particularly for this circular point, whatever the number of quantities are present, n, area, magnetic field, and torsional constant of the spring, they all are constant. So obviously flux is very, there is no flux because this is, you can see that angular displacement or deflection. Angular deflection is directly proportional to current, and this is called simply principle of MCG, most IMP. तो बोले ये कैसे? जरा देखो, जितना करंट पास करवाओगे उतना डिफ्लेक्शन होगा। अगर आपने 20 mA करंट पास करा, सपोज 5 mA, तो जैसे ही 5 mA करंट पास होगा एक कॉइल में से, उतना जिसे कह सकते हैं कि डिफ्लेक्शन होगा उसके मुताबिक, और इधर आके रुक जाएगा FI। अगर 10 तो 10, 20 तो 20, 25 तो 25, मगर ये कोई जादू नहीं होता है, जादू हम ही करते हैं।
ये मैं बताता हूँ कि आपको कैसे जादू होता है, मगर इतना पता चला आपको कि अगर जितना करंट फ्लो करवाए तो ऑब्वियसली जिसे कह सकते हैं कि मैग्नेटिक सॉरी करंट फ्लो का उसके मुताबिक कोयल डिफ्लेक्ट होगी। ज्यादा करंट फ्लो करवाओ तो ज्यादा जिसे कह सकते हैं डिफ्लेक्शन होता है, और कम करंट फ्लो करवाओ तो करंट जिसे कह सकते हैं कि कम होगा तो डिफ्लेक्शन भी कम। ये इंटरेस्टिंग पॉइंट है। मगर फ्रेंड्स कोई बोले सर आप कुछ कहने वाले थे जोरदार कि ये जादू कैसे। एग्जैक्टली इधर स्केल पहले होता नहीं है, स्केल होता है कोरा कागज। ये मैं बता रहा हूं ऐसा कुछ है नहीं, ये सब पहले के टाइम की मूवी के नाम है कोरा कागज। तो ये कोरा कागज यानी कि सिंपल एक प्लेन पोर्शन होता है। अब प्रोसेस शुरू होती है कैलिब्रेशन। आपके घर में सॉरी लेबोरेटरी में, आपकी स्कूल की जो लेबोरेटरी में जो गैलेनोमीटर है उसमें आप देखो 10 एम्पियर करंट फ्लो होता है तो सीधा 10 मिली एम्पियर करंट दिखता है। वो दिखता है इसलिए क्योंकि वो इंस्ट्रूमेंट को और वो मूविंग कोइल गैलोमीटर का कैलिब्रेशन किया होता है। व्हाट डू यू मीन बाय कैलिब्रेशन? ये लोग 1000 टाइम्स कितनी बार जिसे कह सकते हैं कि 5 मिली एम्पियर का करंट फ्लो करवाएंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल नॉन वैल्यू करंट 5 मिली एम्पियर करंट पास करवाते हुए हर बार वो ये पॉइंटर की पोजिशन चेक करेंगे। सपोज मैं 10 मिली एम्पियर के लिए बता रहा हूँ, ये देखो 0, 5, 10, ये रहा 10, 15, 20, ये रहा 10। हर बार ये लोग 10 मिली एम्पियर करंट फ्लो करवाते हैं और हर बार ये पॉइंटर की पोजीशन चेक करते हैं, हर बार देखते हैं कि पॉइंटर कहाँ के रुक जाता है, कहाँ के रुक जाता है, हर बार ये आके रुक जाता है, इसके सामने 10 मिली एम्पियर का मार्क होता है। अब ऐसा गैलोमीटर आपके लेबोरेटरी में हो और आप जैसे ही 10 मिली एम्पियर करंट फ्लो करवाओगे तो ऑब्वियसली वो वहां के रुकेगा, उसके सामने होगा 10 मिली एम्पियर। सो वी कैन मेजर दैट यस 10 मिली एम्पियर करंट पासिंग थ्रू दिस वायर। सो फ्रेंड्स दिस इज कॉल्ड कैलिब्रेशन मेथड मोस्ट आईएमपी। तो व्हाटएवर वी हैव डिस्कस फर्स्ट ऑफ ऑल कंस्ट्रक्शन देन वर्किंग एंड हियर प्रिंसिपल, दिस इज कॉल्ड प्रिंसिपल मोस्ट आईएमपी पॉइंट। वंस अगेन इफ यू आर डीलिंग विद एमसीजी देन टू टॉर्क्स आर वेरी आईएमपी फॉर एमसीजी। नंबर 1 टॉर्क एक्टिंग ऑन current carrying coil due to magnetic field, it is NIAB sin theta, and torque produced, it is called restoring torque produced in the spiral spring, it is directly proportional to angular deflection phi. And if you compare these two torques, then what happen, we can obtain steady reading. But in this formula of NIAB sin theta, we have to require theta 90 degree for each and every position of coil. And to obtain 90 degree angle, for each and every position of coil, here soft iron cylinder is used. By using soft iron cylinder, we can produce here radial magnetic field or uniform radial magnetic field. Because of uniform radial magnetic field of this soft iron cylinder, what happen? We can obtain 90 degree angle between area vector of coil and magnetic field for any position of the coil. Superb. So NIAB is equal to K phi, NIAB K phi, phi in the form of subject, these all are constant. So phi is directly proportional to current. Phi is the angular deflection. तो अब जितना करंट पास होगा एक कोयल में से, जितना करंट पास होगा उतना जिसे कह सकते डिफ्लेक्शन होगा। ज्यादा करंट तो ज्यादा डिफ्लेक्शन, कम करंट तो कम डिफ्लेक्शन। जबरदस्त। तो ये बन गए आपका कंस्ट्रक्शन वर्किंग एंड प्रिंसिपल ऑफ मूविंग कोयल गैल्वेनोमीटर मास्टरपीस। मैं इसमें एक और पॉइंट डिस्कस करता हूँ फिर अपन लोग इसमें कदम आगे बढ़ते हैं। बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी फ्रेंड्स। यू कैन सी नाउ इन दिस इक्वेशन phi is equal to NAB upon K into I. सो इफ यू सेट अप दिस इक्वेशन लाइक इन दिस वे phi upon I NAB upon K. सो दिस phi by I, व्हाट डू यू मीन बाय phi by I? इट इज कॉल्ड एंगुलर डिफ्लेक्शन और डिफ्लेक्शन पर यूनिट करंट, इट इज कॉल्ड एंगुलर डिफ्लेक्शन पर यूनिट करंट, इट इज कॉल्ड सेंसिटिविटी। वेरी वेरी आईएमपी वर्ड, सेंसिटिविटी ऑफ मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर। ये सेंसिटिविटी दूसरी बार आया, अगर आप तेज तरह दिमाग रखते हो तो आपको याद आएगा पोटेंशियोमीटर की सेंसिटिविटी थी, पोटेंशियल ग्रेडियंट याद करो। सिमिलरली हियर सेंसिटिविटी ऑफ मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर इज डिनोटेड बाय दिस इक्वेशन NAB बाय K। दिस इज कॉल्ड सेंसिटिविटी ऑफ
Galen meter, that means deflection per unit current, it is called sensitivity. अब ये sensitivity क्या है? अगर मैं बहुत ही कम magnitude, बहुत छोटा magnitude का current flow करवाऊं, और ये coil का pointer zoom से deflect हो जाए, या ये coil फटाक से deflect हो, तो ये बहुत ही sensitive है. So if galvanometer shows very large scale deflection for very small value of current, listen carefully. If galvanometer shows very large scale deflection for very small magnitude current, then we can say the given galvanometer is highly sensitive. बहुत ही sensitive है. कुछ लोग बहुत sensitive होते, थोड़ा बोला और बहुत कुछ सोच लेते हैं. अभी अभी हमने एक वाक्य भी ऐसा देखा, आपने देखा है, इंडस्ट्री का जबरदस्त बंदा चला गया, रीजंस जो भी हो, मगर डिप्रेशन वर्ड के कारण वो लोग, काफी लोग ऐसा बोल रहे हैं, आई हैव नो आईडिया, मगर ये काफी हद तक सेंसिटिविटी का भी कमाल है. सो बहुत लोग बहुत ही सेंसिटिव होते हैं और वो ऐसा सोचते हैं कि मेरे बारे में लोग ऐसा सोचते हैं. और देखो दोस्तों, आपके बारे में 100% पॉजिटिविटी हो दुनिया में, वो कभी पॉसिबल नहीं है. 10-20% आप कितना भी अच्छा करो तो रहने वाला है. सो डोंट थिंक अबाउट दिस 20-10%, थिंक अबाउट 80%. सो ऑलवेज एजुकेशन में भी ये काम आएगा. एजुकेशन में काम कैसे आएगा, काफी टाइम पे आपका सिलेबस का काम आएगा, कि सिलेबस इतना बड़ा है और मेरा इतना प्रिपेयर हुआ ये वो. अभी 10-20%, डोंट वरी, 80% विथ यू, बी पॉजिटिव एंड ट्राई टू कवर दिस 20%. बाकी का 20% के नेगेटिविटी सोच के 80% को गवाओ मत. ओके, सो फ्रेंड्स, वी हैव डिस्कस द मोस्ट टाइम की टॉपिक, मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर. नाउ वी वुड लाइक टू यूज दिस गैल्वेनोमीटर टू मेजर करंट. हमने गैल्वेनोमीटर बना लिया, अब इस गैल्वेनोमीटर को हम लोग सर्किट में एड करेंगे, और ये गैल्वेनोमीटर से मैं कोई रजिस्टर में से करंट पास होता है वो मैं फाइंड करने की कोशिश करूंगा. मगर ये पूरी जो कहानी है उसके पंचिंग पॉइंट्स में वापस रिवाइज करवाता हूं. नंबर वन, व्हाट इज द प्रिंसिपल ऑफ मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर. सो वेरी इजी, करंट कैरिंग कॉइल इज प्लेस्ड इन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड, देन इट एक्सपीरियंस टॉर्क एंड इट इज रोटेटेड. इट इज कॉल्ड सिंपली द प्रिंसिपल. नंबर टू, इफ यू थिंक अबाउट द कंस्ट्रक्शन ऑफ गैल्वेनोमीटर, देन फ्यू पॉइंट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. नंबर वन, सॉफ्ट आयरन सिलेंडर. व्हाट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ दिस सॉफ्ट आयरन सिलेंडर? सो सॉफ्ट आयरन सिलेंडर इज यूज्ड इन एमसीजी टू प्रोड्यूस यूनिफॉर्म रेडियल मैग्नेटिक फील्ड. ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं एक मार्क में. एंड व्हाई रेडियल मैग्नेटिक फील्ड इज इंपॉर्टेंट, यू नो दैट फॉर एनी पोजिशन ऑफ कॉइल वी कैन ऑब्टेन 90° एंगल between area vector of coil and magnetic field. Superb. What is the function of spiral spring? Spiral spring is used to produce restoring torque, and this restoring torque provides steady reading, most IMP. So these are the, we can say, the two giant magnets it is used to produce. So these are, we can say, used to produce magnetic field. Okay, then we have to think about two formulae if you think about principle. Okay, what happened, we can say that in principle you have to think about two formulae. Number one, torque acting on current carrying coil because of magnetic field, NIAB sin theta. Number two, torque or restoring torque produced in spiral spring, it is directly proportional to deflection. So TR is directly proportional to deflection. So if you remove proportionality sign, then K, A portion IMP for MCQ, K is the torsional constant of the spring, and it is called torque produced per unit deflection. It is called torsional constant. Unit yaad rakhna, Newton meter per radian. Okay friends, now if you compare these two equations, and this is the formula, and by using this formula we can obtain this principle. If you obtain ratio phi to I, this is called angular deflection of coil per unit current. It is called angular deflection of coil per unit current is called sensitivity of galvanometer. And if you observe very carefully, sensitivity depends upon few factors like number of turns, area of coil, applied magnetic field, and K, that means torsional constant of spring. तो आपको कोई भी moving coil galvanometer की sensitivity बढ़ानी हो तो उसमें number of turns बढ़ाओ, coil का area बढ़ा रखो, strong magnetic field apply करो,
और ऐसा स्प्रिंग चूज करो या स्प्रिंग का मटेरियल ऐसा सिलेक्ट करो जिसका टोर्सनल कांस्टेंट ज्यादा हो के कम, डिनोमिनेटर में सोच लो कम हो तो ये बढ़ेगा तो कम, इसलिए ज्यादातर फॉस्फोरस ब्रॉन्ज। कोई भी मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर का जो स्पाइरल स्प्रिंग है वो बनता है फॉस्फोरस ब्रॉन्ज से, क्योंकि उसका टोर्सनल कांस्टेंट बहुत कम होता है तो अपने को सेंसिटिविटी बेस्ट मिले। सेंसिटिविटी का मतलब गैल्वेनोमीटर शोस लार्ज स्केल डिफ्लेक्शन फॉर वेरी स्मॉल मैग्नीट्यूड करंट, इट इज कॉल्ड सेंसिटिविटी ऑफ एमसीजी। सो फ्रेंड्स वेरी हैप्पी, ये फॉर्मूला याद रखना, मैं इसको हाईलाइट करता हूँ जो फ्यूचर में न्यूमेरिकल के लिए काम में आने वाला है। एमसीजी का स्टेडी रीडिंग का कंडीशन एनआईबी इज इक्वल टू केएफआई, दूसरा फॉर्मूला ये याद रखना है, मगर इसके ऊपर से हो ही जाएगा आईएमपी फॉर एमसीक्यूज। ओके फ्रेंड्स एनालाइज, दिस इज द फर्स्ट पार्ट वी हैव डिस्कस। ओके सो नाउ वी थिंक अबाउट द नेक्स्ट पॉइंट। इसमें नेक्स्ट पॉइंट अब बहुत इंटरेस्टिंग है, उसका मैं जिसे कह सकते हैं कि नाम ऑलवेज देता हूं एक मूवी। अब अपन लोग एक मूवी बनाने जा रहे हैं और मूवी का नाम है, बताता हूं पहले, ये सब बता देते हैं चलो। तो कुछ लोगों को मूवी की बात आई तो बहुत ही मजा आ जाएगा, क्योंकि ये कोरोना में मूवी के नाम पे लोचे हो गए हैं लोगों को, तो अपने को वरना भी ट्वेल्थ में कोई ऐसा टेंशन है नहीं, फिर भी रिफ्रेश होने के लिए अच्छे मूवीज आप देख सकते हो टाइम मिले तो, कोई बोले वही प्रॉब्लम है। ओके फ्रेंड्स सो नाउ कंसंट्रेशन रिक्वायर्ड। अब अपने पास गैल्वेनोमीटर है, गैल्वेनोमीटर विथ यू, नाउ बाय यूजिंग दिस गैल्वेनोमीटर वी वुड लाइक टू मेजर करंट, कंसंट्रेशन रिक्वायर्ड 100%। दिस इज यू कैन सी दैट बैटरी ऑफ वोल्टेज वी, एंड नाउ रेजिस्टर इज कनेक्टेड विथ दिस बैटरी एंड सर्किट इज कंप्लीटेड। व्हाट हैपन इफ सर्किट इज कंप्लीटेड, ऑब्वियसली करंट फ्लोस थ्रू दिस रेजिस्टर आर, ये आर रेजिस्टर में से करंट पास होगा, यू कैन सी दैट। मुझे ये करंट मेजर करना है, ये कितना करंट पास हो रहा है, सो थ्योरेटिकली इफ यू मेजर, सो एज पर ओम्स लॉ आई इज इक्वल टू सिंपली वी बाय आर और नॉट, ये तो आप जानते हो ना, आर इज इक्वल टू वी बाय आर, यू नो दैट आर इज इक्वल टू वी बाय आई, सो आई इज इक्वल टू वी बाय आर, इतना एग्जैक्ट, दिस इज कॉल्ड एक्चुअल और आई कैन से दैट ट्रू वैल्यू ऑफ करंट। कोई भी रजिस्टर, ये रजिस्टर में से इतना करंट एग्जैक्टली पास होता होगा, मुझे ये मेजर करना है। सपोज दिस इज यू कैन सी 3 एम्पियर, चलो ना सॉरी अपन लोग देखते 1 एम्पियर, चलो मतलब मैं बताऊं, ये रहा आपका 3 वोल्ट और दिस इज 3 ओम, सो व्हाट इज द करंट, आई इज इक्वल टू वी बाय आर, 3 बाय 3, दैट मींस 1 एम्पियर। चेक करते जाना, बहुत ही मजा ऐसा टॉपिक है, दिमाग चला तो। सो एग्जैक्ट वैल्यू ऑफ करंट पासिंग थ्रू दिस रेजिस्टर इट इज 1 एम्पियर, मतलब ये रेजिस्टर में से 1 एम्पियर करंट पास होता है। ये तो हमने थ्योरेटिकली फाइंड किया, हमें मेजर करना है बाय यूजिंग गैल्वेनोमीटर। तो पहला क्वेश्चन, Where I have to connect this resistor inside the circuit? ये गैल्वेनोमीटर को मुझे सर्किट में किस तरह कनेक्ट करना चाहिए? गैल्वेनोमीटर विथ यू, बाय यूजिंग गैल्वेनोमीटर वी वुड लाइक टू मेजर करंट, बट हाउ कैन वी कनेक्ट गैल्वेनोमीटर? तो करंट मेजर करना हो तो ऑब्वियसली गैल्वेनोमीटर इज कनेक्टेड इन सीरीज, वाई, बिकॉज यू नो दैट इन सीरीज कनेक्शन करंट रिमेन्स कॉन्स्टेंट। तो मैं यही डायग्राम को वापस ड्रॉ कर रहा हूं, देखो यू कैन सी दिस इज योर रेजिस्टर आर, बट लिटिल बिट यू कैन सी दैट चेंज, दिस इज आर एंड दिस इज सिंबल ऑफ गैल्वेनोमीटर जी, जी दैट मीन्स गैल्वेनोमीटर। सो यू कैन सी दिस गैल्वेनोमीटर इज कनेक्टेड इन सीरीज विद रेजिस्टर आर। व्हाई वी हैव कनेक्टेड इन सीरीज, बिकॉज whatever the current passing through this resistor, the same magnitude current can pass through this galvanometer. पर हमें ये resistor में से कितना current pass हो रहा है वो find करना है, तो obviously जितना current resistor में से pass होता हो उतना ही current galvanometer में से pass होना चाहिए, तो उस galvanometer resistor का current देगा। So that's why we have connected this galvanometer in series. तो आज से पहला punch, any current measuring device
always connected in series. Most time be any current measuring device always connected in series. So this current measuring device, in present time we have considered galvanometer as a current measuring device. कोई बोले consider it? Why you have considered it? Because we would like to measure current. Stupid. ऐसा question पूछने वाला बोल रहा हूँ. Consider it इसलिए किया है क्योंकि हमें current measure करना है galvanometer से, तो इसलिए उसका नाम हमने current measuring device किया. Okay. अब एक galvanometer connect कर दिया. अब आपको simple point है. Where you can see the problem. Okay friends, you can see that because of some disturbance, but don't worry, we know that very well. So we would like to measure the current passing through this 3 ohm resistor. Obviously it is connected with 3 volt battery, so current true value or actual value, or I can say theoretical value, is 1 ampere. तो ये जो resistor है उसमें से 1 ampere current flow हो रहा है, flow हो गया. अगर हमें उसको practically measure करना है by using galvanometer, और हम जानते हैं galvanometer का use हम लोग करना चाहते हैं current measuring device पे, और ऐसे करंट मेजरिंग डिवाइस, और अभी मैंने बताया करंट मेजरिंग डिवाइस ऑलवेज कनेक्टेड इन सीरीज, तो मैंने ये गैलोमीटर को रेजिस्टर के साथ सीरीज में कनेक्ट कर दिया. देखो अब जैसे ही ये गैलोमीटर कनेक्ट होगा बचेगी धूम. क्यों? अब अपन लोग शुरू करने जा रहे हैं मूवी. ज्यादातर मूवीज में पहले के टाइम में, अब तो थोड़ी स्टोरीज डिफरेंट डिफरेंट आती है. पहले क्या होता था कि भाई कोई गांव होता, उसमें डाकू वेगन की एंट्री होती है, वो धूम मचाते हैं और लोगों को हैरान परेशान करते हैं, और एक कोई हीरो आता है मसीहा बन के, और ये सब जिसे कह सकते हैं कि विलन का खात्मा करते हैं, और फाइनली जिसे कह सकते हैं मूवी पूरा, तीन चार गाने आ जाते हैं, एक आध आइटम सॉन्ग आप जानते हो. तो ये मूवी है उसका भी यही जिसे कह सकते हैं कि काम. इसमें भी पहले विलन की एंट्री होती है, और वो विलन को हटाने के लिए जबरदस्त लेवल पे एक हीरो की एंट्री होती है, और मूवी का नाम है, मूवी का नाम है बदला संट का. मोस्ट टाइम पे ये मूवी रिलीज हो रहा है, देखो जरा बदला संट का. तो अपन लोग सबसे पहले मूवी में हीरो की एंट्री तो बाद में होती, पहले विलन. तो विलन कौन है? सो दिस गैलोमीटर हियर सिंपली बिकम्स विलन. कोई बोले इधर गैलोमीटर तो करंट मेजरिंग डिवाइस के तौर पे यूज हो रहा है, बट यू नो दैट वेरी वेल दिस गैलोमीटर इज मेड अप बाय अ कॉइल और नॉट. थोड़ी देर पहले इधर देखो हमने डायग्राम ड्रॉ किया था, करंट कैरिंग कॉइल, अ रेक्टेंगुलर कॉपर कॉइल, एंड दिस कॉपर कॉइल ऑफर सम रेजिस्टेंस. सो बिकॉज ऑफ दिस रेजिस्टेंस ऑफर्ड बाय दिस कॉपर कॉइल, व्हाट हैपन, दिस रेजिस्टेंस गेट एडेड इन द सर्किट. This is called resistance of galvanometer. From today, whatever the resistance offered by rectangular copper coil of galvanometer, it is called galvanometer resistance or resistance of galvanometer. It is denoted by RG, resistance of galvanometer. चलो ये देखते जाना है क्या कि ये अपना पहला विलन है. गुंडे तो बहुत ज्यादा भी हो सकते हैं. सो फर्स्ट विलन रेजिस्टेंस ऑफ गैलोमीटर. कोई बोले ये क्या? इसके कारण ये जो ट्रू वैल्यू है वो नहीं मिलेगी. क्यों? नाउ इफ यू यू लाइक टू मेजर द करंट, देन व्हाट इज द वैल्यू करंट? वी अपॉन रेजिस्टेंस. व्हाट इज द रेजिस्टेंस ऑफ द सर्किट? नाउ इनिशियली ओनली रेजिस्टर आर, बट बिकॉज ऑफ गैलोमीटर नाउ रेजिस्टेंस ऑफ गैलोमीटर इज गेट एडेड इन द सर्किट. सो व्हाट इज द टोटल रेजिस्टेंस ऑफ द सर्किट? R प्लस आर जी. ये आर तो था ही, उसके साथ गैलोमीटर का रेजिस्टेंस भी जुड़ गया और सीरीज में इसलिए एडिशन हो गया. तो चेक दिस फॉर्मूला, I इज इक्वल टू V बाय R, एंड चेक दिस फॉर्मूला, V अपॉन R, R प्लस आर जी, दे बोथ आर डिफरेंट. सो बिकॉज ऑफ रेजिस्टेंस ऑफ गैलोमीटर, एक्चुअल वैल्यू ऑफ करंट इज नॉट मेजर्ड बाय यूजिंग गैलोमीटर. गैलोमीटर प्रोवाइड सम डिफरेंट वैल्यू ऑफ करंट. दिस इज द बेसिक प्रॉब्लम. ओके, of this you can see that galvanometer. First problem. तो पहला problem है resistance of galvanometer. What happen? If galvanometer is used as a current measuring device, then first difficulty in the form of resistance of galvanometer. What happen? Galvanometer is connected in the circuit. Resistance of galvanometer is get added in the circuit, and that's why
the true value of current is not measured by using galvanometer. और गैलोमीटर प्रोवाइड सम डिफरेंट वैल्यू, ट्रू वैल्यू नहीं मिलेगी। देखो ट्रू वैल्यू 3 इतना, सपोज आरजी है वो अपन लोग जिसे कह सकते हैं कि कोई ले लेते 100 ओम सपोज या 20 ओम ले लो, तो क्या हो जाएगा, इधर आई इज इक्वल टू वी है 3, इधर 3 प्लस 20 सो 3/23, तो 3/23 करो तो जो आंसर है वो ऑब्वियसली 1 एम्पियर तो नहीं होगा। तो ये प्रॉब्लम हो गया। तो ये रेजिस्टेंस है गैलोमीटर का, वो हमारे लिए सबसे बड़ा प्रॉब्लम बनने जा रहा है, पहला पॉइंट। अब आता है दूसरा प्रॉब्लम, सेकंड प्रॉब्लम। इट इज यू कैन सी दैट हियर आई वुड लाइक टू रिप्रेजेंट दिस सेकंड प्रॉब्लम। सो सेकंड प्रॉब्लम, व्हाट इज द फर्स्ट प्रॉब्लम, रेजिस्टेंस ऑफर्ड बाय गैलोमीटर और रेजिस्टेंस ऑफ गैलोमीटर। सेकंड प्रॉब्लम सेंसिटिविटी, सेंसिटिविटी ऑफ गैल्वेनोमीटर। कोई बोले ये कैसे प्रॉब्लम, यस कंसंट्रेशन रिक्वायर्ड, गैल्वेनोमीटर इज वेरी हाईली सेंसिटिव इंस्ट्रूमेंट। व्हाट डू मीन बाय हाईली सेंसिटिव, इफ यू पास वेरी स्मॉल मैग्नीट्यूड करंट इट शोस फुल स्केल डिफ्लेक्शन, जूम से ऐसा हो जाएगा। देखो जूम से ऐसा, अब चेक करना है ये आपका गैल्वेनोमीटर, इसमें से कितना करंट फ्लो करवाए ताकि गैलोमीटर है वो जीरो से फुल स्केल डिफ्लेक्शन दे। देखो ये इसका स्केल है कितना गैलोमीटर का, जीरो से सपोज 20 मिली एम्पियर का रेंज है जूम, इसको कहते हैं फुल स्केल डिफ्लेक्शन, सीधा जीरो से 20 पे आ जाए। ओके, तो जो करंट आप पास करवा वो करंट पे गैलोमीटर फुल स्केल डिफ्लेक्शन दे, उसको कहते हैं आईजी। आईजी का मतलब है करंट मेजरिंग कैपेसिटी ऑफ गैल्वेनोमीटर। गैल्वेनोमीटर चिल्ला चिल्ला के बोल रहा है मुझे अगर जिंदा रखना चाहते हो तो मुझ में से बस इतना हीच करंट फ्लो करवाओ, इक्वल टू करंट मेजरिंग कैपेसिटी। मतलब अगर आपने गैल्वेनोमीटर में से आईजी से ज्यादा करंट पास किया, मतलब नया गैल्वेनोमीटर लिया, पहला भूल जाएगा उठ गया ऐसा। सो Ig is the maximum value of current for which, or you can see the maximum value of current can pass through galvanometer. और Ig का मतलब होता है current measuring capacity, उसकी definition देने जा रहा हूँ। Current measuring capacity that means the value of current for which galvanometer shows full scale deflection, it is called current measuring capacity. कोई भी galvanometer में से उसकी current measuring capacity से ज्यादा current pass करवाने का नहीं, पता चला क्यों? अब अपन लोग जिसे कह सकते हैं कि ये गैल्वेनोमीटर हमने इधर कनेक्ट कर दिया, ये तो हाईली सेंसिटिव है। सपोज इसका करंट मेजरिंग कैपेसिटी है 5 मिली एम्पियर, कोई बोले 120 था, चलो 20 रखते हैं। ये जो गैल्वेनोमीटर है उसके साथ उसका जो करंट मेजरिंग कैपेसिटी 20 मिली एम्पियर, यानी 20 मिली एम्पियर पास हुआ इसमें से, वो फुल स्केल डिफ्लेक्शन बता देगा। तो अब हमने ऐसा गैल्वेनोमीटर कनेक्ट कर दिया। प्रॉब्लम ये है कि ये गैल्वेनोमीटर में से 20 की जगह सपोज 40 मिली एम्पीयर पास हो रहा है या 30 मिली एम्पीयर, तो 30 पे भी ये तो बताएगा क्या, 20 पे ही ऑलरेडी ये इधर आ जाता है तो 30 पे भी ये वो तो ये यहीं चला जाएगा। अब इस गैल्वेनोमीटर में से पास कितना हो रहा है करंट, 30, जबकि उसकी करंट मेजरिंग कैपेसिटी कितनी है 20। अब 30 मिली एम्पीयर करंट बहुत ही लंबे टाइम तक ये गैल्वेनोमीटर में से पास होगा, तो एस पर इक्वेशन आई स्क्वेयर आर टी, यू नो दैट आई इज द करंट पासिंग थ्रू गैल्वेनोमीटर, आर का मतलब है रेजिस्टेंस ऑफर्ड बाय गैल्वेनोमीटर आरजी, और टी यानी टाइम। अगर लंबे टाइम तक ये 30 मिली एम्पीयर करंट पास होगा तो ये बहुत ही जबरदस्त हीट एनर्जी प्रोड्यूस होगी आई स्क्वेयर आरजी टी के मुताबिक, और हीट के कारण ये बन जाएगा फायरबॉल, यानी गैल्वेनोमीटर गया। इसलिए गैल्वेनोमीटर है वो हाईली सेंसिटिव है, उसमें से थोड़ा ही करंट पास करो तो भी फुल स्केल डिफ्लेक्शन दे दे। तो ऐसी सिचुएशन में अगर उसकी करंट मेजरिंग कैपेसिटी से ज्यादा करंट गया, हमें पता नहीं चलेगा गए काम से। तो ये दो प्रॉब्लम्स के कारण ये गैल्वेनोमीटर का सीधा करंट मेजरिंग डिवाइस के तौर पर यूज नहीं होता। एक क्वेश्चन बोर्ड में आया हुआ है, व्हाई गैल्वेनोमीटर इज नॉट यूज्ड एज अ करंट मेजरिंग डिवाइस डायरेक्टली। So because of two problems, number one, resistance of galvanometer, because of resistance of galvanometer, we can't measure the true value, resistance of galvanometer get added in the circuit, and the value of current get changed.
And second problem, sensitivity of current, sorry, sensitivity of galvanometer. If you pass current more than that of Ig, if you pass current through galvanometer, it is more than current measuring capacity, then what happen? Then you know that galvanometer simply, we can say that get burned or simply converted in the form of fireball because of this reason, I swear at it. तो ये दो प्रॉब्लम्स के कारण सीधा गैलोमीटर का यूज करंट मेजरिंग डिवाइस के तौर पे नहीं होता है. तो ये दो विलन आ गए, रेजिस्टेंस ऑफ गैलोमीटर एंड सेंसिटिविटी ऑफ गैलोमीटर. ये दो के कारण आप जानते हो कि अभी धूम मची हुई है, गैलोमीटर का सीधा यूज नहीं हो रहा है. अब ऐसी सिचुएशन में ये सबको सोल्व करने के लिए, प्रॉब्लम हटाने के लिए हीरो की एंट्री होती है, और वो हीरो क्या धूम मचाता है वो अपन लोग देखेंगे नेक्स्ट एपिसोड में, यानी कि नंबर 14 में. डोंट वरी, सो वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट वी डिस्कस पार्ट नंबर 14 सुप्रीम, और वो मूवी का सेकंड पार्ट देखेंगे. मूवी है बदला संत का. अभी ये लोग जो हैरान परेशान कर रहे हैं उसका बदला कौन लेता है वो बाद में देखते हैं. तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट पार्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रिपेयर इट वेरी वेल.